कंप्लीट ब्रांड न्यू पीसी AMD का 2,07,500 में हमने बाई के लिए रेडी किया, ठीक है। और इसमें जो स्पेसिफिकेशंस हमने इनको प्रोवाइड किए, राइजन 5 5600 का प्रोसेसर है, ट्रेसर का A320M-AMD मदरबोर्ड है, थंडर का डुअल फैन 6 हीट पाइप CPU कूलर है, तो 56 GB की NVMe के साथ 500 GB की हार्ड ड्राइव है, RX 7650 GRE ग्राफिक कार्ड है, FHP की 550 वाट 80 प्लस ब्रॉन्ज पावर सप्लाई है, और जो केस हमने यूज़ किया है वो है एसर का V920 जो कि 3 ARGB फैंस के साथ आता है। तो बेसिकली हमने पूरा कंप्लीट पीसी ब्रांड न्यू बनाना था, GPU भी यूज़ हमने नहीं यूज़ किया इसके अंदर, और सिर्फ जस्ट हमारी जो हार्ड ड्राइव है वो यूज़ है। और 2,07,500 में ये स्पेसिफिकेशंस जो है हमने इनको प्रोवाइड किए हैं, ठीक है। तो भाई से पूछते हैं कि इनको हमारी प्राइस वगैरह कैसी लगी है। आपकी प्राइस बाकी और शॉप से रीजनेबल है। मैं वेबसाइट के थ्रू आपके पास विजिट किया, बाकी भी मैंने विजिट की थी शॉप्स, लेकिन प्राइस कुछ मुझे ज़्यादा लग रही थी, लेकिन आपकी प्राइसेस ठीक है और सर्विस भी अच्छी है आपकी।